इसीलिए एरोप्लेन में बैठने के बाद एयरप्लेन मोड ऑन करना पड़ता है, क्योंकि देखो होता क्या है कि जब भी एरोप्लेन हवा में उड़ता है तो वो नीचे मौजूद कनेक्शन टावर और एयरपोर्ट से कनेक्टेड रहता है, जिससे नीचे वाले लोग पायलट को बताते रहते हैं कि भैया अगले 5 मिनट में एक बादल आएगा, उसके ऊपर से निकल जाना, फिर एक एरोप्लेन आएगा, उसके कट मार के निकल जाना। मतलब बेसिकली वो गाइड करते रहते हैं। तो अब अगर इसी दौरान किसी ने अपने मोबाइल का एरोप्लेन मोड ऑन नहीं करा तो वो मोबाइल अब अलग अलग टावर से कनेक्शन ढूंढेगा, और क्योंकि एरोप्लेन इतनी तेज उड़ रहा है तो मोबाइल भी तेज तेज कनेक्शन ढूंढेगा, और मोबाइल वाली कनेक्शन वेव वो पायलट वाली कनेक्शन वेव के बीच में दखल अंदाजी करेगी, जिससे पायलट को सिग्नल नहीं मिल पाएगा और प्लेन सीधा नीचे छपा।